सो हे गाइस वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल द मोटो बीस्ट। तो फाइनली रेडी हो चुके जाने के लिए। तो आई होप सो कि आप सबको आवाज़ आई होगी बिल्कुल क्लियर, बिकॉज हमने अटैच कर लिया है अपने फ़ोन में। और जल्दी से चलते हैं, थोड़ा सा रास्ते पे जाकर डायरेक्शन चेक कर लेंगे बाइक को चलाते चलाते, क्योंकि बहुत लेट हो चुके हैं पहले ही और सब लोग वेट करने में लगे पड़े हैं। और मैं हमेशा ही लेट जाता हूँ बिकॉज मैं लेट हो जाता हूँ। कोशिश तो नहीं करता लेट होने की, बट क्या कर सकता हूँ, अब लेट होना भी मेरे हाथ में नहीं है ना। और मुझे भी फ़िलहाल में जाना है जेवर, और भाई लोग सब नोएडा वेट कर होंगे मेरा। और टाइम हो चुका है इस टाइम पे, जैसे कि देखा जाए टाइम इस टाइम हो चुका है 6:52। तो आई होप सो कि सब तो पहुँच भी गए होंगे और मैं ही नहीं पहुँचा अभी तक। फटाफट से अपने फ़ोन में म्यूज़िक प्ले करते हैं। माय गॉड, ये भाई तो मुझसे भी तेज़ गया है। और ये पेट्रोल भी डलवाना जाके बाइक में, ये भी सीन है। तो थोड़ी जल्दी चलते हैं यहाँ, सीधा पेट्रोल पंप पे जाके ही कैमरे की डायरेक्शन चेक करूँगा, जो भी डायरेक्शन होगी तो बाद में पता चलेगी। तो भगवान का नाम लेते हुए चलते हैं आगे। तो अपना कुछ इस टाइम प्लेट तो आनी है, शीशे साफ कर लिया जाए। ओह चलो भाई, जय श्री श्याम जय श्री राम। टोपी को तो कर लिया जाए थोड़ा सा ऊपर, और म्यूज़िक कर लिया जाए प्ले। नो इंटरनेट सुविधा, सामने का व्यू, मीटर का व्यू सबको देखना पड़ेगा। इंटरनेट सुविधा हमने चालू कर दी अपनी। अभी सामने का थोड़ा सा कैमरा सीधा करना पड़ेगा, क्योंकि आधा कट कट के आ गए होंगे लोग। अभी यहाँ टंकी अपनी फुल करवानी है पेट्रोल की, और पेट्रोल की टैंक फुल करवाने के बाद देन फिर सीधा बाइक साफ़ करने का भी अपने को टाइम नहीं पाया। इतने मतलब बाइक गंदी इतनी कर ली हमने अपनी। कल ही बाइक की अपनी सर्विस करवाई है, वॉशिंग हुई है, सब कुछ हुआ है। एंड देन उसी टाइम जब होना था तो बारिश में अपना हमेशा की तरह काम खराब हो गया। थोड़ा सा ज़्यादा काम खराब हो गया है, बिकॉज ज़्यादा लेट हो गया
का बैंड के लंड ना की जो दल्ले ही ऐसे बावड़ी गांड बीच में आ जाते हैं ना माँ की जूत इनकी। फ्यूल हमसे फ्यूल डलवाना पड़ेगा। क्या बहन के लंड गाइस फाइनली अपना बाइकों का लाइनअप खड़ा हुआ है। ये हमारे विशाल भी है जिनसे ऑलवेज मिलते हैं और मिलते रहेंगे हमेशा। इंटरव्यू सबका आने वाला है, कुछ भाई का भी इंटरव्यू आएगा मेरी वीडियो में, विशाल भैया का भी इंटरव्यू आएगा। और हाँ अपनी बाइक की चाबी भी साथ में लेगा कि कोई स्टार्ट ना कर दे। ये टैलेंटेड, इनको टैलेंटेड पर्सन में काउंट किया जाता है। नहीं, इनको चूतियों में काउंट किया जाता है। क्या मतलब अपनी बाइक दी रेडी? वो देखो वो आ रहा लल्लू लाल बना वीडियो वो नहीं तो करेगा। ओह माय गॉड। हेलो गाइस, हेलो गाइस। भैया जी मार पहुंची है तुमको। आवाज ही नहीं है। गाइस इसकी चाबी तो दे जाते भूसा की। देखो गाइस अभी हमारी टेल आईडी टूटी हुई है बाइक की, अब हम इसको चेंज कराने जाएंगे। देखते हैं आज तो जाएंगे नहीं कल जाएंगे। आज तो भैया को ऑफिस जाना है, ये तो मैंने जबरदस्ती हो गए, नहीं तो भैया क्या है मैं भी निकले हूँ। अच्छा फ्रंट से अच्छी लगती है ना, एक नंबर का सेक्सी लुक। इसकी आंखें ऐसी बना दूंगा देखो डेविल वाली। बंद इधर से है भैया बंद मत करो, नाव मेरी ट्राई है, बंद क्यों करो? बैटरी डाउन हाँ तो भाई ने फिलहाल में स्टॉक इंजन मतलब स्टॉक इसमें क्या है गाइस ये फाइनली हमने जो है R15 है, इसको हमने मॉडिफाई R15 को मॉडिफाई करके हमने टर्नर वाली फील दे दी है। और इसका भी भाई ने फुल हल्ला मचा रखा था स्टॉक इंजन में, एग्जॉस्ट में, और फुल साउंड हो रहा था, मतलब धम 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 मजा ये लगा रहा था इसका साउंड का। फिलहाल में आपका भाई टेस्ट ड्राइव लेने वाला है टर्नर की, और फिर उसके बाद मैं R1 एक और बार लूंगा ना डे में। ये देखो ये क्या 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 दोबारा बोलो, ले तो चुका है, ले तो लिए। हाँ R15 नहीं, ये R15 नहीं है, R1 है, उसको मॉडिफाई करा। हाँ ये R1 करवाया हमने इसको, जो सेल कर रहा हूँ मैं। वाह वाह, इसको हमने G900 में मॉडिफाई करना है। बताओ अभी इनके स्पेसिफिक लगा हुआ है एक्रॉक्टोविक का मासूम का रेप्लिका एग्जॉस्ट। ओह माय गॉड। और तूने किससे लगवाया है? मैंने उससे लगाया था कासिम भाई से। कौन कासिम? मैंने कासिम भाई से लगवाया था। वो याद नहीं है कासिम भाई के बाद जिसके पास हमने अपनी R1 करवाई थी अपडेट,
तो उसी से तो लगवाया, मॉडिफाई करवाई है ना हमने। ये बंदा कंटिन्यू बोलता और जो भी तुम बोलोगे ना वही डाल देगा। सही तो है। तो ये चीज देख ये है पब्लिक मांगती है। ये असली R1 है, ये असली R1 है हाँ। जिसको हम लोगों ने मॉडिफाई कराया R15 के अंदर। हाँ। कि पुलिस वाले कभी करना करे हाँ। और हम सिंगल डिस्क प्लेट लगा रखी है इसी रीजन से कि पुलिस वाले इसको पकड़े ना। 1.5 लाख रुपए खर्च करेंगे दोबारा R15 बनवाने में। मतलब कायदे से पुलिस वालों को ये ना लगे कि हमने सुपर बाइक खरीदी सुपर है। बाइक खरीद रखी है। हाँ, मतलब पहले देखो हमने R15 को मॉडिफाई करा रखा है वो 10R में 10R 10R में अपडेट कर दिया इसको। अब शिवा भैया चढ़ चुके हैं घोड़ी पे। फोटो खींचनी है क्या? फोटो नहीं करती, वीडियो बन रही है। चलो चलो वीडियो बनने। ये दिखाता हूँ गाइस इसका मीटर। शिवम लेके आना जरा पास में, देखो दिखाता हूँ इसका मीटर कितना अच्छा कॉम्पैक्ट है इसका। ओ माय गॉड, कॉम्पैक्ट सेक्सी। ये स्टार्ट कहाँ से होगी? इसमें लाइट स्टार्ट कहाँ से होगी? यहाँ से होती है। भैया इसके इंजन का साउंड चेक दोबारा, करवाएंगे। चलो बताना। करो वो वीडियो लग गई है वीडियो बनाने वालों की। मैं बोलूँगा बेटा और ये फैन फॉलोइंग आई है उधर से 10R बूसा और R1 की फैन फॉलोइंग। भैया डिसाइड कर लो ना क्या चाहते हो। तो गाइस ये अपनी विशाल की ZX 10R है, 2022 का मॉडल है और इसका मीटर दिखाता हूँ। देखो कितना कॉम्पैक्ट है, इग्निशन है इसका। ये देखो गाइस, बहुत कॉम्पैक्ट है ना। ये देखो गाइस, और ये देखो गाइस, अब मैं दिखाता हूँ इसको चला के चालू कहाँ से होती है? कहाँ से होगी? भैया आप R1 चला, भैया आप ये वाली R1 चलाते हो ना आप? तो हमारी वाली में वो ठेंगा वाला है। हाँ, आप ये वाली R1 चलाते हो। इसका गियर कहाँ भाई? 2 किलो बाद चल जाएगी। 2 किलो में चल रही है। भाई गाइस गए, भाई गए। वो ये क्या हो गया? बस किसी प्यार में किसी बंदे ने जोर से मार दिया इसको। क्यों? नफरत में। इसमें पोज भी नहीं अपने कर वहाँ पे सकते। घर के नीचे है ना? इसमें तो पोज भी ये तो लेके ही चलेगा गाड़ी को। वो तो चला गया लौड़ू। शिवम ट्राई कर रहा है आया भूसा चलाने के लिए। कह रहा है ये हाय हाय भूसा है, हाय भूसा नहीं है। भैया ने वैसे राइड पे आके पेट्रोल फ्यूल यूज के लिए। चलो गाइस, इसके पैसे कट जाएंगे जल्दी से। इसका हाफ डे लग जाएगा, 10 बजे के बाद इसकी नो एंट्री है। हाँ। और इसके ऑफिस में है विशाल भी सही बताओ बात ये है। कौन सा ऐसा बंदा है जो संडे में मतलब हाँ, संडे को कौन सा ऑफिस होता है यार? हम रियल एस्टेट वाले। संडे में ये वहाँ पे उधर था ना, ये रियल एस्टेट वाले जमीन बेच के पैसा कमाते हैं। कुछ भाई देखना चेक, हाँ चेक करना चलिए, चालू है नहीं? अबे आप वैसे देखो, यहाँ पे चालू है ना। iPhone SE मिल जाएगा, एक रखा हुआ है। iPhone 6 नहीं है भाई, 7 मिलेगा 8,000 रुपये तक जी। बस वही 16 GB है, उसको कलर
सेम। ये भैया हमेशा हमारे को मिलते हैं वीडियो में हार्ड लवली सर इनके पास। और पास तो चले सर। ये सब्सक्राइबर मिल गए हमारे को। चले जाते हैं बाद हम टोल पे जाएंगे क्योंकि थोड़ी सी जल्दी है भाइयों को। तो चलते हैं। करो ना कनेक्ट। हेलो तेरी आवाज आ गई। अब क्या आवाज मेरी कनेक्ट करो ना। नहीं इसमें तो बहुत सारे राइडर हो जाते हैं। 5 हो जाते हैं। क्या हुआ? नहीं हुआ? आगे कर। हाँ बंद कर दो।
पड़ेगा। मास्टर बनाना पड़ता है वैसे। हेलो हुआ कनेक्ट। हेलो हाँ अब बोलना। आ गई भैया आवाज आ गई भैया। वो चला गया, हम आराम से चलेंगे। ठीक है, ठीक है डन। आपका भी इसके लिए आराम से चलेंगे। चलो भैया। भैया बहुत बहुत धन्यवाद। सही पकड़ ली। मैंने आपके देख के लगवा लिया। मैंने कहा शिवा भैया बिना उसके जाते हैं, तो मैंने कहा लगवा ले। हैं गए वो तो 1 मिनट रुकना पड़ेगा। चलते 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 चलते। ओह माय गॉड गुड। कितना है भाई? भाई को बोलो थोड़ा तेज टाइम। चलो आप लोगों की वीडियो बनाऊंगा ना। एक कई अपनी बाइक क्यों क्या हो जाएगा आपको?
मेरा पावर बैंक गिर गया मुझे तो मेरा ये वो ब्लॉगिंग वीडियो बना रहे हो पावर बैंक गिर गया मेरा लीड भी नहीं पावर बैंक गिरा ये पावर बैंक गिरा ना पावर बैंक हाँ ओके फोटो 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 आ जाओ आगे ले आओ थोड़ी सी आगे ले आओ। ये हमारे सब्सक्राइबर भाइयों का प्यार मिल गया भैया शिवा भैया सब्सक्राइबर भाई मिले फोटो खिंचवाने के लिए आपको अरे कोई बात नहीं है कोई बात नहीं हेलो भैया भाई क्या हाल है भैया वेज त्यागी भैया एक ये वाला बेटे द मोटो बीस्ट हेलो सर एक बार देखना ओमपाल सर आ जाओ आप भी बाइक भोला बराबर पे बाइक तो आ जाएंगे वो वाली बाइक कौन सी सर बाइक कर लो बराबर R15P4 पापा कैमरा ऑन जाते हैं बैठ के पापा कैमरा ऑन कर दो चलो खड़ी हो जाओ खड़ी हो भैया सब सेल्फी ले लो आओ खड़ी हो आ जाओ भैया आप भी आ जाओ हैप्पी जर्नी भैया भैया बर्थडे हाँ बर्थडे त्यागी भैया पावर बैंक क्या होता पावर बैंक मेरा पावर बैंक क्या होता वो क्या आपने उठा लिया ये चाहिए पावर गया ये नहीं दिखाने के मुझे यही निकलते दिखी बस बैठ जाओ इसके लिए ये कौन सा भी निकल बैठ जाओ हमको दिखने को कुछ नहीं दिखा रहा है अभी तक मैं जाऊँ वापस देख क्या पावर बैंक है ऐसे मैंने ध्यान बस मुझे यही गिरती दिखी जहाँ पे गया था ना वहीं पे गया है देख के आऊँगा पीछे जाके एक बार कहीं जेब में नहीं है पाँव उठा के देख के आऊँ क्या देखा देखा तो भाग गया यूटर्न कितनी नहीं यही आप ज़्यादा दूर नहीं गया होगा देख के जाइए रॉन्ग साइड चलिए बाबू एक देना बाइक देना चलो साथ चलते तो जाओ को वेट करूँ मैं आया चलो आराम से जा ठीक है ठीक है पावर बैंक गिर गया था